बहन जी कहाँ से आप? दिल्ली से। दिल्ली से। अच्छा, आप दिल्ली से आई और आने के बाद में आप भी थोड़ा टेंशन में थी कि मतलब काफी टाइम से इलाज ले रहे हैं। आप बता रहे हैं मैंने जगह जगह घुटनों को दिखाया था, कमर में भी दर्द था शायद तुम्हारे। हाँ, और ये भी सर्वाइकल भी था। हाँ। तो थोड़ा सा आप प्रॉब्लम बताएं और कहाँ कहाँ दिखाया ये बताएं और क्या क्या बताया। किसी ने ऑपरेशन तो नहीं बताया? हाँ, मेरे घुटनों में दर्द था और घुटनों से अभी 3-4 महीने से कमर में भी दर्द आ गया था। कमर में दर्द आ गया था। हाँ, तो मैंने अभी मेडिकल में दिखाया था, तो कह रहे थे कि रिप्लेसमेंट करा लो घुटना। मैं लेके आपकी वीडियो देख के मैं विश्वास करके फिर यहाँ पर आई। ये उम्मीद जागी कि आप रिप्लेसमेंट? हाँ, तो मैं एक बार मैं होके आती हूँ, तो फिर मैं यहाँ पे आई कल मैंने ट्रीटमेंट लिया था, तो उसमें मुझे इतना आराम लगा कि मैं जैसे एक जगह खड़ी हो जाती थी तो एक जगह से पैर हटाती थी तो मेरे को घुटने में दर्द होता था, जो आज नहीं है। आज नहीं है। हाँ, एक मेरी एड़ी में दर्द था पैर तलवा में, वो भी नहीं है। वो भी नहीं है। हाँ। तो आप संतुष्ट हुई हैं? हाँ। तो आपको अच्छा लगा? हाँ जी। तो आप जैसी माता बहन है ट्रीटमेंट ले सकती हैं? हाँ, बिल्कुल ले सकते और हैं। सर मैं एक चीज और बता दूं, इनके देखिए रिप्लेसमेंट बोल दिए थे घुटने को, ठीक है। और देखिए इनका भी ऑपरेशन बोल रखा था, बताया सर ने ऑपरेशन बोल रखा था। उधर भी दिखा दो, ऑपरेशन बोल रखा था, ठीक है। जी जी जी। तो आप इधर दिखाएं। अब आपको कोई ऑपरेशन कराने की जरूरत नहीं है? नहीं। हाँ, बस आप खुश रहेंगे ऐसे ही बिल्कुल ठीक कर देंगे हम। उठाएंगे, बिठाएंगे, दौड़ाएंगे। और ये कह रही है मुझे ब्लड प्रेशर भी रहता है। हाई रहता है। 3 महीने के अंदर हाई ब्लड प्रेशर आपका ठीक हो जाएगा। वो आपको ब्लड प्रेशर अब हाई हो गई नहीं, मैं समझता हूँ कम होता चला जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। ब्लड प्रेशर के पॉइंट भी बता दूंगा मैं आपको। मैं दवाई कोई लेती नहीं ब्लड प्रेशर की। नहीं लेती तो जरूरत नहीं है, ब्लड प्रेशर चला जाएगा, ठीक है।